उनका जो फोन नंबर है ना, फोन जी, जी। उसमें एक भी लड़की का नंबर नहीं है। बताओ, ऐसा मर्द है। हाँ, तो जिसको बीवी नहीं लड़की जैसी मिली प्रॉपर हो तो उसका ये तो अच्छी बात हुई ना, उसके फोन में कोई नंबर नहीं लड़की का। तो नहीं, चालू आदमी है, हमको येड़ा बना रहा है वो। क्या बना रहा है? येड़ा येड़ा? येड़ा जो होता है वो क्या किया है जी। और जितना भी लड़की लोग है ना, उसका नाम लड़के के नाम से सेव कर लिया है। अच्छा। जैसे हम राम खिलावन का नंबर पेरिस हिल्टन के नाम से सेव किए हैं अपने फोन में, वैसा हमारे साथ किया रहा है।